लल्ला। अरे वाह, ये देखो बच्चों, इस जादुई बोरी में से ये क्या निकला। अरे वाह, ये देखो बच्चों, मुझे तो ये कोई जादुई चीज लग रही है। देखो बच्चों, ये तो कोई जादुई फोन लग रहा है। देखो वाह, ये तो गुड़िया रानी का फोन है, धूम मचाने वाला। अरे वाह, चलो गुड़िया रानी को फोन करते हैं। ओ वाह, ये देखो बच्चों, यहाँ तो ये तो गाना गा रहा है। अरे वाह, इसके स्पीकर पीछे। वाह बच्चों, वाह कितना क्यूट है। देखो बच्चों, इसके पीछे यहाँ पे एक तो रेड बल्ब जल रहा है। देखो बच्चों, चलो यहाँ पे तो इसको टांगने वाला भी दिया गया है। देखो, अरे वाह, हमारा फोन तो यहाँ पे नाचने लगा और इस पे गुड़िया रानी छपी है। लगता है गुड़िया रानी का फोन है। चलो बच्चों, वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है ना। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो आप लोग भूल जाओगे। चलो इसको और एक बार क्लिक करते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, यहाँ तो बल्ब जल रहा है। अरे वाह, कितना क्यूट है। चलो इसको लेकर हम यहाँ पे रख देते हैं इन जंगलों में, ये यहाँ पे। चलो बच्चों, और देखते हैं क्या है इसमें से और क्या निकलता है। अरे वाह, ये देखो बच्चों, अरे कितनी क्यूट है। वाह, ये देखो बच्चों, हेलो कैसे हो सब लोग। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो चिंकी डॉल है, कितनी प्यारी है ये चिंकी डॉल। तुम इस बोरे में कैसे आ गई। अरे मैं जादुई बोरा है, मैं इसमें ही रहती हूँ, मैं इसमें सोती हूँ। अरे वाह, अरे अच्छा चिंकी, यहाँ पे बहुत सारे खिलौने हैं। हाँ भैया, यहाँ पे बहुत सारे खिलौने हैं। यहाँ पे बहुत सारे खिलौने हैं। अच्छा चलो, हम तुम्हें यहाँ पे रखते हैं। क्या यहाँ पे हम सबको खिलौने मिलेंगे। हाँ भैया, यहाँ पे आप सबको बहुत सारे खिलौने मिलेंगे। बस आप लोग वीडियो को लाइक करो और हंसते रहो, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करो, वरना मारूंगी तुम्हें मैं। अच्छा ठीक है, सब लोग करेंगे चैनल को सब्सक्राइब। चलो तुम लोग यहाँ पे सो जाओ। चलो चलो चलो, ठीक है, मैं सो रही हूँ, जाके देख लो, बहुत सारे खिलौने भैया। ठीक है, चलो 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 बच्चों, चिंकी गुड़िया ने बताया कि यहाँ पे बहुत सारे खिलौने हैं और उसने बोला कि वीडियो को लाइक करेंगे। अरे वाह, तो बहुत सारे खिलौने मिलेंगे। उसने सही बोला। देखो बच्चों, आप लोगों ने वीडियो को लाइक किया, इसीलिए हमें बहुत सारे खिलौने नए नए मिल रहे हैं। अरे वाह, और बच्चों चलो फटाक से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, ताकि हम लोग बहुत सारे खिलौने पा सकें। चलो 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 चलो, और क्या है और क्या है। अरे वाह, ये देखो बच्चों, अरे ये क्या, ये तो बहुत ही क्यूट, ये तो मुझे डॉग लग रहा है। वाह वाह, ये देखो बच्चों, अरे वाह कितना क्यूट है। अरे इसके यहाँ तो सीटी भी है। देखो बच्चों, कितना क्यूट लग रहा है। देखो बच्चों, देखो। चलो, ये हमें एक प्यारा सा डॉग का बच्चा मिल गया। वाह, ये तो कोई पपी है। देखो बच्चों, ये तो बोलता भी है। वाह, वो ये देखो बच्चों, चलो इसको भी गुड़िया रानी के पास रखते हैं। गुड़िया रानी ने तो सही बोला था। चलो चलो चलो, यहाँ पे रख देते हैं और देखते हैं क्या है। चलो चलो चलो, इसके अंदर बहुत सारे खिलौने बच्चों। अरे वाह, ये देखो, ये तो कोई चमत्कारी हाथी का बच्चा लग रहा है बच्चों, क्योंकि ये देखो इसके पास एक बहुत ही बढ़िया और बहुत ही क्यूट स्कूटी है। चलो बच्चों, ये देखो कितना प्यारा है। ये अपने यहाँ पे खाने छुपा के सबके घर पे पहुँचाता है। देखो बच्चों, कितना प्यारा है। चलो बच्चों, इसको लेकर वहाँ पे रख देते हैं, ताकि इसको कोई चुरा ना ले। चलो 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 चलो, अरे वाह, चलो बच्चों, इसको यहीं पे रहने देते हैं। अरे नहीं, ये तो गिर गया। चलो बच्चों, ये यहाँ पे रहना चाहिए। चलो गुड़िया रानी, तुम्हारे पास यहीं पे मैंने स्कूटी को रख दिया है, ठीक है। चलो बच्चों, और देखते हैं इसके अंदर क्या है। चलो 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 चलो, अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो कोई कार लग रही है। ये क्या, इसकी बैटरी कौन चुरा ले गया। लगता है जंगली जानवर चुरा के ले गए हैं बच्चों। देखो, ये तो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही नई कार है। इसके पहिए भी चल रहे हैं। देखो बच्चों, वाह कितनी क्यूट है। वाह बच्चों, आप लोग इस कार का नाम बताओ, इस कार को क्या बोलते हैं। ये तो बहुत ही प्यारा कार है बच्चों। चलो बच्चों, आप लोग वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है ना। चलो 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 चलो, इसको रख देते हैं। चलो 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 चलो, आप लोग भूलना मत। चलो, ये यहाँ पे रख देते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, हमारे पास कितने सारे खिलौने हो गए। लगता है गुड़िया रानी सही बोल रही थी। चलो